बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। मैं आज एक नए टोटके के साथ आपके सामने हाज़िर हूँ। उम्मीद करता हूँ ये टोटका आपको पसंद आएगा, इंशाल्लाह इससे फ़ायदा होगा। टोटका इस तरह से है कि उन हज़रात के लिए जिनको सर्दी के मौसम में या गर्मी के मौसम में या किसी मौसम में भी एलर्जी बहुत ज़्यादा हो जाती है। एलर्जी इस तरह की होती है कि जिसमें छींकें आती हैं, नाक से पानी जाता है, उसके बाद आँखों से पानी जाता है। तो उन हज़रात के लिए एक बेहतरीन टोटका है। तिब्ब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये टोटका हासिल किया गया है और ये आज़मूदा टोटका है। मैंने अपने आप पर भी इसको आज़माया अल्हम्दुलिल्लाह। आज से 15-20 साल पहले की बात है कि ये मुझे तकलीफ़ हुआ करती थी और बहुत ज़्यादा शिद्दत से, और इसके साथ साथ आँखों से पानी जाना, नाक से पानी जाना और बेदरपे छींकें आना। तो इन छींकों से निजात मिलेगी। जिस्म पर हल्की हल्की ख़ारिश आना, ये भी इसी एलर्जी में शामिल है। बंदा ना कहीं बैठने के लिए ना खड़ा होने के लिए, ठंडी हवा लगी तो उससे हो गया, गर्मी लगी तो उससे हो गया, कमरे से बाहर निकला तो उससे तकलीफ़ शुरू हो गई, कमरे के अंदर हुआ तो उससे तकलीफ़। यानी जहाँ जहाँ आबो हवा चेंज होती है, मीन्स ये नहीं है कि आप जिस एरिया में हैं तो वहाँ आबो हवा अलग अलग जगह नहीं, ऐसे है कि अंदर आप बैठे हुए हैं तो आपका वहाँ पर टम्परेचर कुछ और है, अचानक से बाहर आए हैं तो वहाँ का टम्परेचर कुछ और है। तो इसी तरह से अगर आप बाहर से अंदर आते हैं तो टम्परेचर चेंज होता है, और जैसे ही चेंज होता है तो आपके नाक में हल्की हल्की ख़ारिश शुरू हो जाती है, आँखों पर जो है ना वो ख़ारिश शुरू हो जाती है, नज़ला तेज़ी से गिरना शुरू हो जाता है पानी की सूरत में, और इसके साथ साथ खांसी भी महसूस होती है, चेस्ट में भी हल्की हल्की ख़ारिश होती है। ये सारी चीज़ें इसलिए बता रहा हूँ कि ये इसके लिए बेहतरीन चीज़ है, और अल्लाह के फजल करम से अल्लाह ने चाहा तो ये जो टोटका मैं आपको बता रहा हूँ, इंशाअल्लाह मेरे रब ने चाहा तो आपको ये फ़ायदा देगा। गर्मी का मौसम है, साथ साथ मैं कोशिश कर रहा हूँ कि पंखा भी लगा लूँ क्योंकि आप तक मुखातब होना है। ठीक है, तो मैं ये बता रहा था कि एलर्जी के बारे में। ठीक है मेरे भाई, तमाम भाई बहनों के लिए ये मैंने टोटका बनाया है और इंशाल्लाह ये टोटका फ़ायदा देगा। इसमें इंग्रेडिएंट क्या हैं, मैं अब आपको उसकी तरफ चीज़ को लेके जाता हूँ। सबसे पहली बात तो ये है कि यहाँ मैं आपको ये साथ साथ दिखाता हूँ। ठीक है, ये मैंने 2 अदद, एक छोटी डिश की और एक बड़ा डिश का लिया है। ठीक है, ये आपके सामने है, ये आप लें। ठीक है, जो इसमें चीज़ें इस्तेमाल होंगी बनाने में, ये इसका ढक्कन है, ये एक छोटी पेच की नमा है। ठीक है, इसको भी देख लें, ये ऊपर इसका अपना ढकना होगा या कोई भी ढकना लगा लें। अब करना ये है कि इस काम के लिए आपने देसी चूज़ा, ये जो आम फार्मी चूज़े होते हैं ये नहीं इस्तेमाल करना, यानी देसी चूज़ा आपने इस्तेमाल करना है। उसके लिए आपने ये करना है कि 1 या 1.5 किलो के लगभग ये देसी चूज़ा होना चाहिए। बड़ा ज़्यादा नहीं होना चाहिए, छोटा ज़्यादा नहीं होना चाहिए, बस किलो, सवा किलो, 1.5 किलो तक जो है ना इसको होना चाहिए। ठीक है जी। अब ये कि उस मुर्गे को, उस चूज़े को आप घर ले आएँ और उसको आपने ज़बह करना है। ज़बह करने के बाद उसकी स्किन को साफ़ करना है। ये मैंने आपके सामने बता रहा हूँ, ये देख लें, इसकी स्किन को साफ़ किया। ठीक है, ये जैसे सज्जी नमा, ये पूरे का पूरा सज्जी नमा जैसे होता है। ठीक है, अंदर से बिल्कुल इसकी आते वगैरह, गंदगी वगैरह सारी की सारी निकाल ली है। ये आप तवज्जो से देख लें। ठीक है जी। ये अब इसके अंदर ये आप दिल देख लें, इसको भी डाल सकते हैं। ठीक है, साफ़ किया हुआ है। उसके बाद ये पोटा है जनाब इसका, इसको भी आप डाल दें, कलेजा भी डाल दें, यानी ये इसके अंदर डाल दिया आपने। अब आपने करना ये है कि आगे इसको तैयार किस तरह करना है। ये मेरे पास तो तकरीबन 1.5 kg का था। ठीक है, अच्छा खासा वेट है इसका, लेकिन
कोई मसला नहीं है। बड़े आदमी के लिए, छोटे के लिए तो जो छोटे बच्चे होते हैं उनके लिए तो ये नहीं हो सकता, क्योंकि वो ये खाना भी पड़ता है। ठीक है, अब आपने करना ये है कि इसको साफ़ करके आपने ये लीचकी जो है इसके अंदर इसको डाल देना है। ठीक है, ये मैंने इसको देचकी के अंदर डाल दिया है। ये थोड़ा सा बड़ा है, काटना नहीं है इसको इस तरह ही से, ठीक है ना। ये नीचे ये इस तरह से, ठीक है। अब ये देचकी के अंदर आ गया। अब आपने ये करना है कि इसके ऊपर एक प्लेट सी रखनी है। ठीक है, ये प्लेट मैंने रख दी है। ये थोड़ी सी ऊंची है, अगर आप इस बिल्कुल प्लेन सी लें, सीधी हो इस तरह, इसके ऊपर इस तरह से आ जाए, या इस तरह भी आप रख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यानी इसको डांपना है और यहाँ पर आपने गूंदा हुआ आटा लेना है। ठीक है, इस वक्त तो मेरे पास मौजूद नहीं है, लेकिन मैं ये आपको तरीक़ाकार बता रहा हूँ कि इसको आपने इधर इधर सारा इसकी साइड को बिल्कुल लाग कर देना है। गूंदा हुआ आटा आपने इसको लाग कर देना है। ठीक है, उसके बाद आपने ये करना है कि ये सामने एक और देचका पड़ा हुआ है, इसको ढकना उतारें। उसके बाद आराम से इस छोटी देचकी इसके अंदर रख दिया। ठीक है जी, ये तो अब गिर रहे हैं मेरे हाथ से, लेकिन ये है कि आपने इस तरह इसको सील किया हुआ है आटे के साथ, गूंदा हुआ आटा। ठीक है, और उसके बाद आपने इसके अंदर पानी डाल देना है, लेकिन पानी यहाँ तक नहीं होना चाहिए। ठीक है ना, अगर पानी आपने यहाँ तक किया तो फिर ये होगा कि पानी इसके अंदर कहीं ना कहीं से लीकेज हुई तो पानी अंदर चला जाएगा। पानी इसकी इस तक, ठीक है, ये मैं आपको बताता हूँ, यहाँ नीचे ये इस जगह तक, इसके ऊपर पानी हरगिज़ नहीं आना चाहिए। ठीक है जी, ये इस तरह सील था, यहाँ तक पानी आपने डाला। पानी डाल के बाद इसके ऊपर आपने ये ढकना रख दिया। ठीक है, रखें तो तब भी ठीक है, ना रखें तब भी ठीक है, लेकिन रख लें तो बेहतर है। और इसको आपने हल्की सी आंच पर, शुरू में आपने स्टार्ट में जैसे ही आपने स्टार्ट किया तो चूल्हे पर रखें और चूल्हे को जला दें। एक होता है बिल्कुल लो फ्लेम, एक होता है हाई फ्लेम, आपने दरमियाने उसमें रखना है। उसमें आप रख लें इसको और नीचे आग जला दें। अगर किसी के घर में सुई गैस है तो उसका चूल्हा इस्तेमाल कर लें, एलपीजी है तो वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर नहीं है तो लकड़ियों का चूल्हा, घरों में जहाँ लकड़ियाँ जलाई जाती हैं उनके लिए ये है कि वो 4 घंटे तक नीचे हल्की हल्की आँच, बहुत तेज़ नहीं, ठीक है ना, कि इससे ये जब तेज़ करेंगे तो इसके अंदर जो पानी होगा वो उबलना शुरू हो जाएगा और उबल के बाहर आना। नहीं, ऐसा नहीं करना आपने। 4 घंटे तक इसको इसी तरह हल्की आंच, दरमियानी आंच पर, हल्की आंच में ये कह रहा हूँ कि जब उस वक्त करनी है आपने जब आप लकड़ियों के चूल्हे पर, क्योंकि लकड़ियाँ तो उसमें हल्का फ्लेम या हाई फ्लेम जो है ना वो कंट्रोल करना मुश्किल हो जाता है, लिहाजा उस वक्त हल्की आंच और गैस पर जो है ना वो आप दरमियानी फ्लेम पर रखना है। तो ये 4 घंटे के बाद आप इसको उतारेंगे तो अल्लाह के फजल करम से ये स्टीम हो चुका होगा। ठीक है, जब ये स्टीम हो जाए तो इसको आप पानी से निकाल लें। शाम का वक्त हो, पहले एक आधा घंटा पौना घंटा पहले आप पानी पी लें, वज़ू बनाएं, नमाज़ पढ़ें या नमाज का टाइम नहीं है, शाम का वक्त है, इशा का बीच का टाइम है, 2 रकात नमाज नफल आपने पढ़नी है, अल्लाह से दुआ मांगनी है कि या अल्लाह मुझे इस बीमारी से निजात दे दे, तो अल्लाह पाक आपको इंशाअल्लाह निजात दे देगा। फिर आपने ये करना है, इसको निकाल कर एक प्लेट में रख लें इस तरह पूरे का पूरा। ठीक है, अब तो ये हुआ नहीं है उस तरह, लेकिन जब ये हो जाएगा तो ये सुकड़ जाएगा। ठीक है, तो अब ये करना है कि आराम सुकून से आप तसल्ली से बैठें, उसके बाद आराम आराम से इसके पीस करके खाएं। हस्बे ज़ायक़ा आप सिर्फ नमक इस्तेमाल कर सकते हैं, बाकी मिर्च इस्तेमाल नहीं कर सकते, काली मिर्च, सुर्ख मिर्च या कोई और पाउडर इस पर डालकर वो काम आपने हरगिज़ नहीं करना है। ठीक है, यहाँ इसके पैंदे में तकरीबन 2 चम्मच या 3 चम्मच के हिसाब से, जो बड़ी चम्मच होती है, डूंगा चम्मच जिसको हम बोलते हैं, उसके मुताबिक, या छोटा कप का चौथाई हिस्सा इसके अंदर
इसकी यखनी बन जाएगी, वो आपने कप में डाल के वो पी लेनी है और इसको मज़े आराम से खाते रहें, मुकम्मल पूरे का पूरा इसको खा लें। उसके बाद आपने कोशिश ये करनी है कि 2 घंटे तक आपने पानी हरगिज़ नहीं पीना, कोई चीज़ ऊपर से, या मिसाल के तौर पर आप बैठे हैं इसको खाने के लिए तो यार ये तो मुश्किल है, जितना खाया जा सकता है उतना खा लें, बाकी घर में और भी अफराद हैं उनको थोड़ा बहुत दे दें, लेकिन इसको पूरा खाना होता है। ये भी लाजमी नहीं है कि आपने बिल्कुल पूरे का पूरा ही खाना है, आप दूसरों को भी इसमें थोड़ा बहुत दे सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। आपकी पहुँच जहाँ तक आप इस्तेमाल करते हैं ज़्यादा हो जाता है तो आप दूसरों को दे सकते हैं। कोल्ड ड्रिंक्स बिल्कुल हरगिज़ इस्तेमाल नहीं करनी, पानी इस्तेमाल नहीं करना, दौरान खाने के वक्त भी आपने इसको पानी को इस्तेमाल नहीं करना। बस उसके बाद 2 घंटे तक आप वेट करें, उसके बाद अगर प्यास लगती है तो वो पानी आप उसको पी लें, ठीक है। और इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल करम से इसका रिज़ल्ट आप देखेंगे कि कैसा रिज़ल्ट आपको मिलता है। फिर आपने इसी चीज़ को 3 दिन के बाद फिर दोहराना है, दूसरी दफ़ा आपने 7 दिन के बाद दोहराना है। तो अल्लाह के फजल करम से, बड़ी बात नहीं करता हूँ, ये आज़मूदा नुस्खा है, इंशाअल्लाह आप इस्तेमाल करेंगे आपको पता चलेगा कि आपकी छींके, आपकी एलर्जी, आपका ये दूसरा तीसरा जो भी प्रॉब्लम है ये ख़त्म हो जाएंगे, ठीक है। इस्तेमाल करें, फ़ायदा पहुँचे तो दूसरों अपने साथियों तक, जो बहनें हैं वो दूसरी बहनों तक शेयर कर सकती हैं। ये मेरा चैनल है फ्री टोटका ट्रायर के नाम से, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, बेल आइकन बना हुआ है उसको दबा दें। उसके बाद जो जो मैं नई वीडियो आप बनाऊंगा वो आप तक इंशाल्लाह पहुंचती रहेगी। दुआओं में याद रखिएगा, सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। इंशाल्लाह ये जो टोटका मैंने आपको बताया है ये बंदा इस्तेमाल करे, फ़ायदा ना हो तो कमेंट्स में मुझे आप लिख सकती हैं कि भाई हमने तो इतना ख़र्चा किया है तो मुझे फ़ायदा नहीं हुआ। मैं अल्लाह अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूँ, अल्लाह के फजल करम से इंशाल्लाह आपको फ़ायदा ही फ़ायदा होगा। याद रखेंगे, दुआएं देंगे। नई वीडियो आने तक इजाज़त चाहता हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।